ये छोटा पेंगुइन सोने ही वाला था कि तभी उस पर लाइट पड़ता है, तो जाकर पर्दा गिरा देता है और जाके सो जाता है। लेकिन फिर से लाइट पड़ता है क्योंकि पर्दे में एक छेद था जिसके चलते लाइट आंख में पड़ता है। अब पेंगुइन ने तो अपना घर ही साइड कर दिया, लेकिन अब की बार लाइट घूमते हुए पेंगुइन पे पड़ता है। मेरे साथ अन्याय हुआ है। पेंगुइन को गुस्सा आ जाता है और लाइट हाउस जाके लाइट ही बंद कर देता है और कुत्ता बोलता है, पाएगा मजा खेल का। पेंगुइन नाव से जैसे ही घर जाता है कि तभी कुत्ते को कॉल आता है लाइट चालू करने का। कुत्ता दौड़ के जाके लाइट चालू कर देता है। भगवान क्या जुल्म है। फिर पेंगुइन नाव से आके हथौड़े से लाइट को ही फोड़ देता है। फिर कुत्ता गद्दारी कर दे। अब कुत्ता पेंगुइन को एक ही झटके में उसका घर पहुंचा देता है। नहीं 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 नहीं